कैसे हैं आप लोग। आज हम बना रहे हैं आलू और चिकन के कटलेट्स। ये हमारे पास 3 पाव आलू हैं, आधा किलो हमारे पास चिकन है बोनस। इसको हमने बॉईल कर लिया था अदरक लहसुन और नमक डाल के। ये हमारे पास धनिया पुदीना और मिर्चें। ये हमारे पास 2 टेबलस्पून कुटी हुई मिर्च है। ये 1 टेबलस्पून नमक है, आप जितना चाहें आपके हस्ब ज़रूरत। ये हमारे पास है काली मिर्च 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून चिकन पाउडर, भुना कुटा ज़ीरा और साबुत धनिया। हमने इसको रोस्ट कर लिया था। और 1 अंडा है हमारे पास। अब हम इनको अच्छे से मैश कर लेंगे, फिर हम आपको दिखाते हैं। इससे हमने आलू को मैश कर लिया है अच्छे से। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। चिकन डाल दिया हमने। अब हम यहाँ पे मसाले डालेंगे सारे। अब हम मिर्ची और धनिया पुदीना डाल लें। अब हम इसको मैश करके अच्छे से फिर आपको दिखाते हैं। देखिए अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम आपको टिक्किया बनाते हुए दिखाएंगे। पहले हमने हाथों पे ऑयल लगा लिया। अब हम इसको बनाएंगे। देख सकते हैं कैसे बना रहे हैं, इस तरीके से। ये देखिए इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे। ये देखिए हमने सब बना लिए इसी तरीके से जैसे हमने आपको सिखाया था वाला। अब हम ये तलते हुए दिखाएंगे आपको। अब हम कबाब को अंडे में डिप कर रहे हैं इस तरीके से। और अब हम इसको फ्राई कर रहे हैं। दूसरा भी हम ऐसे डाल दीजिए, सब रेडी हो जाएंगे, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखें चिकन और आलू के कटलेट्स बिल्कुल रेडी हैं। देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छे लग रहे हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।